हिमाचल प्रदेश के विश्वसनीय ज्वेलर भूषण ज्वेलर्स सोलन। राजधानी शिमला ने कोरोना वायरस को रोकने के लिए प्रधानमंत्री मोदी की अपील को पूरा समर्थन दिया है। रविवार सुबह से ही शिमला ठप रहा। डीसी शिमला अमित कश्यप ने सुबह रिज मैदान आकर स्थिति का जायजा लिया और हालात संतोषजनक पाए। इस जनता कर्फ्यू के कारण शहर के लोगों को दूध, ब्रेड जैसी जरूरी वस्तुओं की सप्लाई भी अब सोमवार सुबह ही मिल पाएगी। रविवार को कई क्षेत्रों में अखबार भी नहीं बंट पाया। देखिए, जैसे माननीय प्रधानमंत्री जी ने पूरे देश से आह्वान किया था कि आज इतवार के दिन जो है 7 बजे सवेरे से लेकर रात को 9 बजे तक जनता कर्फ्यू रहेगा। शिमला शहर की अगर मैं बात करूं तो पूरे शिमला शहर में जो है जितने शिमला वासी हैं इन्होंने इसको पूरी तरह से अपनाया है और बिल्कुल भी कोई मूवमेंट जो है सड़कों पर, माल रोड पर, रिज पर, इवन हॉस्पिटल के नज़दीक जो है आपने देखा होगा कोई ज़्यादा मूवमेंट नहीं है लोगों की। इक्का दुक्का जो मैंने लोग देखे हैं वो हॉस्पिटल की तरफ जा रहे थे क्योंकि उनके कोई पेशेंट्स वहाँ पर एडमिट थे तो उनके अटेंडेंट्स थे, खाना लेके वहाँ पर जा रहे थे। बाकी जो है मैं आपके माध्यम से ये भी बताना चाहूँगा कि आज पूरे दिन जो है HRTC, प्राइवेट बसें जो है, टैक्सीज जो हैं, इनको जो है रिस्ट्रिक्ट किया गया है, ये नहीं चल रही हैं और पूरे प्रदेश में नहीं चल रही हैं। उसी प्रकार से जितनी ट्रेन्स वगैरह हैं ये भी जो है शिमला की ओर नहीं आ रही हैं। इस प्रकार से जहाँ भी अगर आप नज़र फैलाएंगे कोई भी आपको जो है मूवमेंट नहीं दिखेगी और मैं शिमला वासियों का जो है बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगा कि उन्होंने इसको पूरी तरह से सफल बनाने में अपना पूरा योगदान किया है। जहाँ तक अगर मैं शिमला ज़िले की बात करूँ, जो भी मेरे पास रिपोर्ट्स आ रही हैं विभिन्न सब डिवीजन से और तहसीलों से, इसको जो है पूरी तरह से लोगों ने अपनाया है और कोई भी मूवमेंट जो है कहीं भी नहीं दिख पा रही है। सर, जैसे अगर बात करें शिमला यानी पूरे देश की बात करें तो शाम 6 बजे तक है, तो अगर हिमाचल शिमला की बात करें यहाँ पर कितने बजे? ये आज सवेरे 7 बजे से स्टार्ट हुआ है और जो शाम को रात को जो है 9 बजे तक ये जनता कर्फ्यू चलेगा। इसमें जो है बीच में मैं ये भी बताना चाहूँगा, शाम को 5 बजे हमने यहाँ पर इंतजाम किया है कि यहाँ 4 सायरन्स हैं शिमला टाउन में और शिमला ज़िले में भी जितनी सब डिवीजन पे सायरन है, ये 5 बजे सायरन जो है ये बजेगा और दूसरा सायरन बजेगा 5:05 पे। इसमें मैं सभी शहर वासियों से और जो ज़िले के वासी हैं उनसे निवेदन करूँगा कि इस दौरान इस 5 मिनट में आप जितने भी हमारे मेडिकल के फैसिलिटीज़ के डॉक्टर्स हैं, पैरामेडिक्स हैं, नर्सेस हैं, सैनिक बल हैं, अर्धसैनिक बल हैं, यातायात के कर्मचारी हैं, रेल के कर्मचारी हैं, प्रशासन के कर्मचारी हैं, जो इनका योगदान हो रहा है इस कोविड-19 को रोकने में, उसका क्योंकि बहुत सराहनीय काम कर रहे हैं, तो इसको जो है उसकी हौसला अफजाई के लिए 5 मिनट जो है 5 बजे से लेकर 5 मिनट तक उसमें आपको जो है इनको ताली बजा के और अन्य जो प्रकार से जो माननीय प्रधानमंत्री जी ने बताया है तो उस प्रकार से हमें इन 5 मिनट में काम करना है। इसमें मैं बिल्कुल स्पष्ट तरीके से आपके माध्यम से ये बताना चाहूँगा कि बाज़ार 3 दिन के लिए जो बंद है, परंतु उसमें जो मैं आपको ये दुकानें बताऊंगा ये बिल्कुल बंद नहीं होंगी और मैंने खुद इन लोगों से मीटिंग की है। जो सब्जी की दुकानें होंगी पूरे ज़िले में, शिमला शहर में भी पूरे ज़िले में ये खुली रहेंगी। सब्जी की जो दुकानें, सब्जी मंडी जो है हमारी ये खुली रहेगी। जितनी करियाने की दुकानें हैं, ग्रॉसरी की दुकानें हैं, ये सब जो है खुली रहेंगी। अन्य एसेंशियल कमोडिटीज़ जैसे दूध है, बटर, मिल्क, खाने पीने की जो अन्य दुकानें हैं जहाँ से ये रॉ मटेरियल जो है इसका बिकता है वो भी खुली रहेंगी। इसी प्रकार से जितनी केमिस्ट की दुकानें हैं इन पे भी कोई जो है रोक नहीं है, ये सब जो है दुकानें खुली रहेंगी। इसी प्रकार से जो प्राइवेट क्लिनिक्स, डॉक्टर्स जो है ये भी अपनी जो क्लिनिक्स हैं उनको भी ये खोल के रखेंगे। सुबह का टाइम है, सुबह के टाइम तो लोग नजर नहीं आए, लेकिन अब शाम तक का टाइम है, तो किस तरह का इन्हीं आपकी अपील रहेगी कि लोग घरों से बाहर ना? सर्वप्रथम तो मैं सब शिमला वासियों का और जिले के जितने वासी हैं उनका धन्यवाद करना चाहूँगा कि आपने जो है इसको बढ़ चढ़ के जनता कर्फ्यू को जो है सफल बनाने में अपना योगदान किया है। परंतु अभी कुछ घंटे और बचे हुए, मैं आपसे निवेदन करूंगा जिस प्रकार से आपने अभी तक जो है घरों में रह के संयम बरता है और जनता कर्फ्यू को सफल बनाने में योगदान किया है, इसी प्रकार से रात 9 बजे तक जो है आप अपने घरों में रहिए। कोई आपको जो है बाहर घूमने की जरूरत नहीं है, कोई आवश्यकता नहीं है। हिमाचल दस्तक वेब टीवी के लिए शिमला से रमन शर्मा।